आज की इस वीडियो में हम अपने डेल वाले माउस को कैसे खोलते हैं और उसको कैसे ठीक कर सकते हैं। अगर स्क्रॉल करने में दिक्कत आ रहा हो या राइट क्लिक लेफ़्ट क्लिक सही से काम ना कर रहा हो तो ऐसा क्या करें जिससे हम ठीक कर सकते हैं। तो मैं बताता हूँ कि इसके पीछे ये जो होता है, ये हमको सबसे पहले ये निकालना है। इस कवर को आप देखना होगा, इसको निकालना है हमको। इसको निकालने के लिए हम यूज़ करेंगे, जब नाइफ़ होती है सबके घर में, तो इस नाइफ़ को से हम निकालेंगे। तो ओके, मैं बताता हूँ आपको, 1 मिनट। ऐसे देख सकते हैं मैंने उल्टा किया और ये नाइफ़ को ऐसे लेके जस्ट मैंने इसको उखाड़ दिया। तो ये आपको दिख रहा होगा कि अब इसमें 2 नट है। तो इन 2 नट स्क्रू को हमको खोलना है। ओके, तो विद द हेल्प ऑफ स्क्रू ड्राइवर, वो भी ये स्टार वाला, तो उसकी मदद से मैंने इसको खोल दिया है। इसके स्क्रू को मैंने निकाल दिया है। और अब देखते हैं कि मैंने इसकी धज्जियाँ उड़ा दी है और ये इसमें से कुछ पार्ट्स के पोर्शन निकले हैं। तो अब देखते हैं कि इसको ठीक कैसे करना है। अब ध्यान से देखिए, जिसका ये पहले मैं इसको लगा देता हूँ वापस। तो इसको मैंने वापस से लगा दिया है। आपको ध्यान से देखना है, ये आपको दिख रहा होगा यहाँ पे ये 2 बटन होते हैं जो लेफ़्ट और राइट क्लिक करते हैं, और ये स्क्रॉल का होता है। अगर आपका ये सही से नहीं काम कर रहा है तो आप थोड़ा सा ऑयल इसमें डाल सकते हैं। कोई भी ऑयल हो सकता है, पर थोड़ा सा ही डालना, ज़्यादा नहीं। और ये आपको मैं इसको निकाल के दिखाता हूँ। और इसके बीच में भी आप डाल सकते हैं। तो मेरा तो ये सब कुछ ठीक से काम कर रहा है, तो मैं ये तो डाल के नहीं दिखाऊंगा। जिसका काम नहीं कर रहा है वही थोड़ा सा ऑयल डाल सकते हैं। आप कोकोनट ऑयल या फिर हेयर में लगाना है, कोई भी थोड़ा सा भी ऑयल डाल सकते हैं, इससे आपका फिक्स हो जाएगा। मेरा क्या होता है, मेरा ये टूट गया था ये, तो मेरे को इसको जोड़ना है। तो मैं इसको फेविक्विक से जोड़ दूँगा और उसके बाद वापस हम इसको पैक कर देंगे। और अगर किसी को इसकी वायर को भी इसके साथ निकालना है तो ये ऐसे ही आराम से निकल जाता है। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि मैंने फैब्रिक से इसको जोड़ दिया है। अब मैं इसको पैक कर दूंगा। ये आप इसको अपने स्क्रू ड्राइवर से दबा सकते हैं वायर को, ताकि ये खिंचाए ना। और फिर इसको कुछ नहीं, आपको मैंने वो लगा दिया है, पूरा फिक्स कर दिया, और मैं इसको लगा दूंगा। और ये देख सकते हैं कि अब मेरा स्क्रॉल करने वाला भी अच्छे से काम कर रहा है। स्क्रॉलिंग अच्छे से हो रही है और राइट क्लिक लेफ्ट क्लिक सब हो रही है। उसके बाद जब फिक्स हो जाए तो बस इसके स्क्रू को लगा के वापस से इसका कवर इसके ऊपर लगा देना है। तो बस इतना ही करना है। तो मैंने ये फिक्स कर दिया है इसको। आपको सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट ये है कि आपको स्टार वाला, आपको दिख रहा होगा ये स्टार वाला, आपको ये स्क्रू ड्राइवर लाना है। इसके बिना आप इसे नहीं खोल पाएंगे। तो इतना ही था इस वीडियो में। आई होप यू लाइक इट।